हेलो व्यूअर्स एंड वेलकम वंस अगेन। गुड मॉर्निंग। मैं डॉक्टर रोहित चक्रवर्ती, एमएससी पीएचडी। मैं आप लोगों का वेलकम करता हूं और आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा जिन भी बच्चों को या बड़ों लोगों को खांसी है, कफ है, हुपिंग कफ है, पेन है चेस्ट में, तो उसमें क्या क्या दवाई। ऑलरेडी मैंने कल एक वीडियो डाली थी आप लोगों के लिए बेलाडोना 30 के लिए, जैसा कि मैं इस वीडियो में भी आपको दिखा रहा हूँ बेलाडोना 30C। इसके अलावा मैं आज एक ये बुक का रेफरेंस लेके, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, इसमें डॉक्टर रिक्विक के मेडिसिन के बारे में दिया हुआ है, प्लस इसमें जो जो कॉम्पोजिशंस दिए हुए हैं उन मेडिसिन के बारे में हम बात करेंगे और क्या क्या सिम्टम्स हैं। अगर आपको कफ है, कोल्ड है, उसमें क्या दवाई अच्छे से आप लोग ले सकते हैं। अगर आपको एक्यूट प्रॉब्लम है तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप डॉक्टर के पास जाइए और आप अपना प्रॉपर चेकअप करके मेडिसिन लीजिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि अभी 2-3 दिन ही हुए हैं और आपको माइल्ड कफ एंड कोल्ड है, तो उस केस में आप क्या क्या मेडिसिन यूज कर सकते हैं। तो जैसे कि इसमें दिया हुआ है डॉक्टर रिक्विक की 2 सिरप के बारे में दिया हुआ है, R8 कफ सिरप एंड R9 कफ सिरप। और इनके अगर हम इंग्रेडिएंट की बात करें तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इनमें जो कॉम्पोजिशन है वो अमोनियम कास्ट D2, बेलाडोना D2, ब्राइनिया D2, कैमोमिला D2। इसके अलावा इसमें और भी है जैसे सैक्रम एल्बम, थाइमस वल्गेरियम, सैक्रम। तो ये सारे जितने भी मेडिसिन हैं ये सब प्लांट एक्सट्रैक्ट से होते हैं। तो बेसिकली जो भी होम्योपैथी मेडिसिन हैं ये प्लांट बॉटनिकल प्लांट से जितने भी होते हैं उनके एक्सट्रैक्ट्स निकाल के उसके बाद इसमें माइल्ड अमाउंट में अल्कोहल मिक्स करते हैं। तो और मोर ओवर इनका जो इम्पैक्ट है वो इतना इंस्टेंट होता है, तो आपको इमीडिएट रिलीफ मिलता है। अगर हम सिम्टम्स की बात करें, जैसे मैंने आपको कल अपने वीडियो में बेलाडोना के बारे में बताया था, ये देखिए इसमें दिया भी हुआ है बेलाडोना। कन्वल्सिव कफ अटैक, हॉलो एंड बार्किंग कफ, ड्राई म्यूकस मेम्ब्रेन। अगर अंदर से आपको सूखा लग रहा है, ड्राई कफ है, आपको खांसी बहुत ज्यादा आ रही है, बार बार खांसी आ रही है, तो उस केस में जैसे मैंने आपको कल बताया था इस मेडिसिन के बारे में, बेलाडोना 30C। तो बेलाडोना 30C बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, इवन ये फीवर में। और मैंने कल भी आप लोगों को ये डिस्कस किया था कि पॉलीक्रिस्ट आते हैं क्योंकि इसमें मल्टीपल सिम्टम्स, अगर फीवर आ गया है, रेडिशनेस है आपके टॉन्सिल्स में, आपको लग रहा है पस सेल्स है, और सडनली आपको आप बाहर से आए हैं, आपने कुछ ऐसा खा लिया जिसकी वजह से आपको ओवरनाइट फीवर आ गया है, पेन हो रहा है, आपको चेस्ट में कंजेशन लग रहा है, आपको नोज में, स्पेसिफिकली बेलाडोना जो है कंजेशन में बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया R8 और R9, इसमें जो अदर मेडिसिन हैं जैसे आप देख पा रहे होंगे, क्यूप्रम एक्टिकम, स्पास्मोडिक कफ, अगर छाती में दर्द है आपको, विस्कस म्यूकस, म्यूकस आपका जो आपका कफ निकल रहा है, ये जो बलगम बोलते हैं आप लोग, अगर वो गाढ़ा है पीला, उस केस में ये कफ सिरप बहुत अच्छा काम करेगा। इसके अलावा इसमें आप देख सकते हैं स्पॉन्जिया, हॉलो कफ, कफ एट नाइट, स्पेसिफिकली अगर रात में आपको खांसी बढ़ जाती है तो भी आपको ये R8 कफ सिरप या R9 कफ सिरप किसी भी होम्योपैथी मेडिसिन शॉप पे आपको मिल जाएगा। लास्ट में आप देखिए जैसे इसमें स्टिक्टा पल्म दिया हुआ है, कोल्ड डाउन फ्रॉम द नोज टू द फेरिंग्स एंड ट्रैकिया, फॉलोड बाय ब्रोंकलाइटिस, प्रेशर ऑन द रूट ऑफ द नोज। अगर आपको नाक में जलन हो रही है, पेन है, आपको खांसी आ रही है बार बार, होपिंग कफ में भी ये कफ सिरप R8 कफ सिरप R9 बहुत अच्छा काम करेगी। होपिंग कफ में जैसे देखिए बिगनिंग में ट्रीटमेंट में इसमें क्या क्या आपको किस तरह से लेना है, 8 to 10 ड्रॉप्स लिखा हुआ है इन सम वाटर। सम वाटर मतलब आप 1/4 कप वाटर में अराउंड 50 ml, उसमें आप 1 टीस्पून मिला के इसको ले सकते हैं। एडवाइजेबल टू ऑल्टरनेट फ्रॉम आवर टू द कफ सिरप। अगर आपको खांसी बहुत ज्यादा है तो शुरू में आप 1-1 घंटे में ले सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी खांसी कम हो गई है तो 2 से 3 दिन में इसका ले सकते हैं। और इसमें जैसे दिया हुआ, टेक द मेडिसिन एवरी 2 hours इन द ट्रीटमेंट ऑफ नॉन स्पेसिफिक कैटरेक्ट फॉलोइंग होपिंग कफ, टेक 4 to 6 times डेली, 10 to 15 ड्रॉप्स इन सम वाटर और टीस्पून ऑफ सिरप। एक्यूट ब्रोंकाइटिस भी अगर है तो उसमें भी ये कफ सिरप बहुत अच्छा काम करती है। आई होप आप लोगों को इस वीडियो से काफी अच्छी नॉलेज मिली होगी। और मैं आप लोगों को, ये SBL का है बेलाडोना 30C जो मेरे पास अभी अवेलेबल है। इसके अलावा ये डॉक्टर रिक्विक में भी आती है और आप इसके अलावा शॉबे में भी ले सकते हैं। तो मेरा बेसिकली इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को ये मैसेज कन्वे करना था कि अगर आपको कफ एंड कोल्ड है, हुपिंग कफ है, हॉलो कफ है और रेडिशनेस है, आपके टॉन्सिल्स में कंजेशन है आपको, तो इंस्पाइट ऑफ आप एंटीबायोटिक्स बहुत स्ट्रांग है। हाँ, अगर आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो डेफिनेटली आप डॉक्टर्स के कंसल्ट कीजिए, अदरवाइज आप इन मेडिसिन से भी अपने आप को आप ठीक कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच। मैं डॉक्टर रोहित चक्रवर्ती आप लोगों को एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अगर वीडियो पसंद आई और आपको लगता है कि इन्फॉर्मेशन अच्छी है
तो आप प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में ये वीडियो शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो दैट आने वाले टाइम में जो और मैं वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। थैंक यू।